आज के दिन की शुरुआत होती है सूर्यदेव के निकलने के साथ। नीचे आकर देखता हूँ मम्मी किचन का काम कर रही होती हैं। जब भी मम्मी मुझे फ्रिज साफ करने के लिए बोलती हैं, फिर क्या मैं अच्छा बच्चा बनकर मम्मी की आज्ञा का पालन करके फ्रिज साफ करने लगता हूँ। 30 मिनट तन मन से सफाई करने के बाद फ्रिज कुछ ऐसी चमकने लगती है। ऐसे कोल्ड ड्रिंक की बोतल में पानी भरकर किस किस के फ्रिज में लगाई जाती, कमेंट में जरूर बताना। तभी दूध वाले अंकल आ जाते हैं और मैं अपने हैंडमेड लिप से दूध को ऊपर ले लेता हूँ और गर्म कर देता हूँ। फिर मैं नहा के मंदिर की सफाई करने लगता हूँ। पूजा करने के बाद अच्छे बच्चे के अवार्ड के रूप में मुझे रवा का हलवा दिया जाता है, जिसे मैं मूवी देखकर मस्त खाकर पढ़ने लगता हूँ। तभी शाम को मम्मी ये बढ़िया सी कचौड़ी बनाती है, जिसे मैं खाकर सो जाता हूँ। राधे राधे।